हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय चैनल। मैं वंदना। मैं आज आपके साथ शेयर कर रही हूँ गार्लिक ब्रेड। गार्लिक ब्रेड जो है वो जल्दी से बन जाती है और खाने में भी अच्छी लगती है, चाहे वो बच्चे हों, बड़े हों या कोई भी हो, सबको बहुत अच्छी लगती है। गार्लिक ब्रेड जो है वो घर में जल्दी से बन जाती है। तो चलो शुरू करते हैं और गार्लिक ब्रेड बनाते हैं। हम गार्लिक की 15 से 20 कलियां ले लेंगे, उसे चॉपर में डालेंगे और अच्छे से उसको चॉप कर लेंगे। ये देखिए अच्छे से चॉप हो गई है। अब इसको हम एक कटोरी में निकाल लेंगे। फिर इसमें हम अमूल बटर जो है वो मिक्स करेंगे, क्योंकि गार्लिक ब्रेड पे बटर का स्वाद जो है वो बहुत ही अच्छा आता है। तो हम गार्लिक और बटर को आपस में अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ा सा हार्ड है बट हो जाता है। मुझे ये बाउल जो लग रहा है टाइट पड़ रहा है, सो मैं चेंज कर रही हूँ इसको। अब इसमें ये अच्छे से हो पा रहा है। इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे, एकदम अच्छा सा बैटर बना लेंगे। देखिए कितना अच्छे से मैश हो गया है। अब हम इसको जो है वो ब्रेड पे लगाने के लिए एकदम रेडी है। हम 4 ब्रेड स्लाइस ले लेंगे, इस पे अच्छे से बटर और गार्लिक को लगाएंगे। अब जब लगाएं तो अच्छे से लगाना है और इसको बहुत ज़्यादा क्वांटिटी में नहीं, थोड़ा थोड़ा लगाएंगे और इसको जो है सब जगह एक बराबर सा फैलाएंगे। बट आप थोड़ा थोड़ा लेंगे तो ये अच्छे से फैल जाएगा। अब हम इस पे जो है थोड़े चिली फ्लेक्स डालेंगे और इस पर हम जो है वो ऑर्गेनो भी डालते हैं। ऑर्गेनो जो है बच्चों को इसका स्वाद बहुत अच्छा लगता है, हमें भी अच्छा लगता है। तो इसके बाद हम इस पे चीज़ स्लाइस लेंगे। आप कोई भी मोज़रेला चीज़ ले लीजिए, कोई सा भी चीज़ ले लें, बट इसमें मैंने चीज़ स्लाइस लिया है। और अब हम दूसरी तरफ भी जो गार्लिक और बटर का पेस्ट है उसको अच्छे से फैला लेंगे, अच्छे से उसको लगाएंगे। इसको ज़्यादा प्रेस करते हुए ना, हल्के हाथों से लगाएं। दूसरे ब्रेड स्लाइस में भी आप सेम यही प्रोसीजर जो है इसे अपनाएं और इसमें जो है वो गार्लिक और बटर का पेस्ट को हल्के हाथों से फैलाएं। अब हम अब हम गैस ऑन करके उस पर पैन या आप तवा भी रख सकते हैं, उसे गर्म होने देंगे। ये जो गार्लिक ब्रेड हम बनाएंगे इसको आप सिम पर ही रखिएगा, धीमी आंच पर ही पकाएंगे। तो ये हमारा जो है पैन गरम हो गया है। जो बटर वाली साइड थी ब्रेड की, हमने वो नीचे की तरफ करी है। अब ऊपर वाली जो ब्रेड है, जो पहले नीचे थी, अब वो पोर्शन ऊपर आया है। उस पर भी हम जो है गार्लिक और बटर का पेस्ट लगा लेंगे अच्छे से, सारे कॉर्नर में लगा लेंगे। और कोशिश करिएगा थोड़ा थोड़ा ही लें, नहीं तो ये बटर जो है एक जगह चिपक जाता है, फिर इसको फैलाने में थोड़ा मुश्किल आती है। इस तरह से आप फैला लें सब जगह और इसको धीमी आंच पर 1-2 मिनट सेकेंगे। उसके बाद ये रेडी हो जाएगी। और हमने जो है वो इसमें सॉल्ट नहीं डाला है, क्योंकि बटर में भी सॉल्ट होता है, ब्रेड में भी होता है और चीज़ में भी होता है। तो हमें एक्स्ट्रा सॉल्ट डालने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जितना हम खाते हैं उसके लिए सफिशेंट है। अब हम इसको दूसरी तरफ जो है पलट देंगे। अब देखिए कितने अच्छे से यहाँ से सिक गई है, हल्की सी ब्राउन और क्रिस्प सी हो गई है। हम थोड़ा सा इसको और क्रिस्प करेंगे तो ये खाने में एकदम से क्रंची होगी। और आप देखिए कितना प्यारा ब्राउन कलर आया है, ये एकदम सा क्रंच सा लुक देंगे। और ये दोनों तरफ से अब ये सिक गई है। अब हम इसको प्लेट में उतार लेंगे। और सेम ऐसे ही हम दूसरी ब्रेड को भी इसी तवे पर सेक लेंगे। इसके भी हम
ऊपर वाले पोर्शन पे थोड़ा बटर लगाएंगे। जो हमने पेस्ट बनाया था गार्लिक और बटर का, वो पेस्ट लगाएंगे और इसको भी 2-3 मिनट हम सेक लेंगे। दोनों तरफ से सेकना है। आप देखेंगे जो इसमें हमने चीज़ स्लाइस डाला था वो भी पिघल जाता है और वो बहुत ही खाने में एकदम यम लगता है। आप देखिए दोनों तरफ से अच्छे से सिक गई है। इसको भी हम प्लेट में उतारेंगे। अब हम इसको पिज़्ज़ा कटर से काट लेंगे। आप चाहे तो किसी भी शेप में काट लीजिए। मैंने ट्रायंगल शेप में इसको काटा है। आप किसी भी शेप में काट सकते हैं जैसे आपको अच्छा लगे। और ये बहुत टेस्टी बनती है, बहुत अच्छी बनती है। और इसे आप ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं, इवनिंग स्नैक्स में भी ले सकते हैं। बट जब आपका मन करे आप इसे बना सकते हैं। अब हम इसकी प्लेटिंग कर लेंगे। आपको ये गार्लिक ब्रेड रेसिपी मेरी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइए। मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करिए और हमेशा मुस्कुराते रहिए।